अस्सलाम वालेकुम। सुबह सुबह बारिश हो रही थी, मैंने खिड़की खोल दी और पर्दे भी हटा दी। ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। फिर हम नाश्ते का टाइम हो गया, हम लोगों ने नाश्ता कर लिया। बकरा ईद आने वाली है तो मैंने सोचा घर की सफाई कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने फ्रिज साफ़ करने का सोचा। अब मैं फ्रिज का सब सामान निकाल रही थी। फिर उसके बाद बचा हुआ दूध उठा के मैंने फ्रीज़र में रख दी ताकि ख़राब ना हो। फिर मैंने नीचे का भी सारा सामान निकाल दी। उसके बाद मैंने अच्छे से स्पंज से फ्रिज को साफ़ कर दिया और एक सूखे कपड़े से भी उसको अच्छी तरीके से पोंछ लिया। उसके बाद मैंने सारा सामान धो के अच्छे से जमा दिया। देखिए मेरी फ्रिज कैसी लग रही है, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर मैं बाहर से भी क्लीन कर रही हूँ। किस किस के घर में ईद की तैयारी चल रही है, सफाई चल रही है, कमेंट करके ज़रूर बताना। अल्लाह हाफिज़।